दोस्तों देखिए, ये दुनिया का सबसे आसान काम है लगता है। ये आदमी कैसे शरीफ आटा छिड़क के दे दिया, लेकिन वो इसका सैलरी लेकिन बहुत ज़्यादा है। आपको महीने में 1 लाख का मिलेगा इस काम को। देखिए कैसे देखने के लिए भी काम पैसा मिलेगा। ओ ओ ऐसा है क्या?